Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. So guys, today I'm going to teach you something about that's how. Let's not think about Hindi, let's think as English people think, that's how. Leave how, come to that's. That's means you are emphasizing, okay? Whenever you say that's, it means you are emphasizing. And when you say how shows the manner, you know? In what manner the work is done. So whenever you say that's how, it means you are emphasizing the manner. Let's take an example, everyone. As you can see, there is a tree behind me. Can you see this tree? Okay. So if I say that, you know, one person planted a plant and he watered the plant regularly, and that's how the plant turned into a huge, gigantic tree. You know what I'm saying? So that's how. Why did I say that's how? It means I emphasized the way he worked hard in order to get a gigantic, good growing tree. So he planted the tree, he watered the plant, and you know, regularly watering and all, the plant turned into a tree. So that procedure, the manner, in what manner he did everything, so I'm emphasizing that. So in order to emphasize something, the way something was done, you have to say that's how. Are you getting what I'm saying? That's how. You know, you can also say in that way. Suppose I say that once upon a time, or maybe like a few months ago or few years ago, I went to park, okay, and I saw that there was a beautiful girl standing there, and there were some boys, they were, you know, passing some comments on that girl. So I went to them and I started scolding the boys, and finally those boys went away and the girl said thank you to me. And after that we started, you know, meeting each other regularly in the same park, and that's how she became my girlfriend. Are you getting? So that's how means what? That's how means I am emphasizing all those procedures, you know, in what manner she became my girlfriend. Whatever I had to do, if I'm explaining those things, then I will emphasize and say that's how. Is channel pe main Hindi bhi bol sakta hun. English ke liye mera dusra channel hai, Chandan Singh English Trainer. To main Hindi bhi bol deta hun, jo log हिंदी में भी सुनना चाहते हैं. तो दैट्स हाउ का मतलब हिंदी में अगर सोचेंगे तो उसी तरीके से, यही वो तरीका है, यू नो, दैट्स हाउ. सपोज अगर मैं कोई एक्सरसाइज कर रहा हूँ, इफ आई एम डूइंग सम एक्सरसाइज, कैमरा रख के मैं आपको दिखा भी सकता हूँ अगर मुझे बोलना है. लेट्स टेक एन एग्जांपल. वेट अ मिनट. मान लीजिए अगर कोई कहता है कि यार, जैसे मैं कहता हूँ कि मुझे ना, मैं स्ट्रेच कर रहा था बॉडी को लेकिन यहाँ मुझे पेन होने लगा, तो कोई कहता है तुम्हारा तरीका गलत होगा, तुम एक काम करो, पहले ऐसे ऐसे करो, 10 बार करो, फिर उसको ऐसे ऐसे करो. तो आपने इस प्रोसीजर को देखा, अब आप कह रहे हैं कि दैट्स हाउ आई वॉज डूइंग. तो आपने दैट्स हाउ क्या कहा? दैट्स हाउ मतलब कि उसने ये जो तरीका बताया ना कि ये करना है, उस तरीके को आपने एम्फेसाइज कर दिया, उसको कटघरे में कर दिया कि दैट्स हाउ, यानी कि ये तो वही तरीका है ना, ऐसे ही तो मैं कर रहा था, दैट्स हाउ आई वॉज डूइंग. इन स्पाइट ऑफ दैट आई एम फीलिंग पेन, इसके बावजूद मैं पेन फील कर रहा हूँ. तो दैट्स हाउ उस प्रोसीजर को दिखाता है. यू नो, कोई अगर कार चला रहा है, ओके, कार चला रहा है, वो चला नहीं पा रहा है, उसकी गाड़ी बार बार बंद हो जा रही है, तो आप उसे समझा रहे हो कि एक काम करो, यू नो, स्टार्ट करो कार को, ओके, क्लच को दबाओ, फर्स्ट गियर में डालो, फिर धीरे धीरे क्लच को छोड़ो, एक्सेलरेटर को थोड़ा सा प्रेस करो और तुम्हारी गाड़ी आगे बढ़ेगी. आपने प्रोसीजर समझाया,
अब वो कह रहा है कि दैट्स हाउ आई वॉज ऑल्सो डूइंग, ऐसे ही तो मैं भी कर रहा था, बट आई कुडंट डू दैट, माई कार इज स्टॉपिंग अगेन एंड अगेन. सो दैट्स हाउ मीन्स वॉट, वो प्रोसीजर, प्रोसीजर को एम्फेसाइज करने के लिए हम दैट्स हाउ का इस्तेमाल करते हैं. और मान लीजिए कि मैंने देखा कि कोई बंदा यू नो सो रहा है, ओके मैं कह रहा हूँ यार ये अजीब सा सोया हुआ, इसकी टांग ऐसे है, हाथ वैसे है, तो किसी ने बोला दैट्स हाउ ही ऑलवेज स्लिप्स. सो दैट्स हाउ, यही वो तरीका है, यही वो तरीका है जैसे जिस तरीके से वो हमेशा सोता है, दैट्स हाउ. सो दैट्स हाउ अब समझ चुके होंगे कि जो भी मैनर है, खाना पकाने का मैनर हो, दैट्स हाउ ही कुक्स फूड, यही तो तरीका है जैसे वो खाना पकाता है. ओके कोई साइकिल पे चढ़ रहा है, यू नो साइकिल, अब साइकिल पे वो चढ़ रहा है तो कोई राइट साइड से चढ़ता है, कोई लेफ्ट साइड से चढ़ता है, तो कोई लेफ्ट से चढ़ रहा है, मैंने कहा यार ये क्या कर रहा है, ये तो अजीब तरीके से चढ़ रहा है, तो आप बोलोगे दैट्स हाउ ही राइड्स द साइकिल, यही वो तरीका है जिस तरीके से साइकिल को चलाता है. तो सबका अपना एक मैनर है, तरीका है. ओके कोई गाय का दूध निकाल रहा है, वो बड़ा बहुत ही अलग तरीके से निकाल रहा है, तो मैं कह रहा हूँ कि दैट्स हाउ ही मिल्क्स द काउ, यही वो तरीका है जैसे वो जिस तरीके से वो गाय का दूध निकालता है. ओके कुछ भी अगर मैं बोलूँ कि यहाँ कुछ पक्षियों ने कुछ सीड्स यहाँ पर बिखेर दिया था, स्कैटर कर दिया था, एंड दैट्स हाउ दिस वाइल्ड प्लांट्स ग्रू अप, और इस तरीके से क्योंकि पक्षियों ने किया तो वो जो जो हुआ, जो जो प्रोसीजर हुआ, तो दैट्स हाउ, यही वो तरीका है, दिस प्लांट्स ग्रू अप, ये जो प्लांट्स है ये ग्रो अप हो गए, यू नो. समझ रहे गाइस, कुछ भी अगर कोई अमीर बन गया, ओके और अब अमीर बन गया, यू कैन सी द रिजल्ट कि हाँ भाई बंदा अमीर बन गया, तो अब हम उसे कह रहे हैं कि यू नो उसने बहुत मेहनत की, यू नो सबसे पहले वो पेट्रोल पंप पे काम किया, उसने मेहनत की, मजदूरी की, और ये सब करने के बाद वो यहाँ तक पहुँचा, तो दैट्स हाउ, ये यत्न करने के बाद पूरी रात वो जागता रहा, तो दैट्स हाउ ही बिकेम अ सक्सेसफुल पर्सन, यही वो तरीका है जिस तरीके से वो सक्सेसफुल पर्सन बन गया. तो दैट्स हाउ, बस उसके प्रोसीजर को, उसके मैनर को, जिस तरीके से वो करता है, उसको एम्फेसाइज करने के लिए हम दैट्स हाउ का इस्तेमाल करते हैं. फाइन, ओके. एंड इफ आई से दैट इफ देर इज अ पर्सन हु पुल्स रिक्शा, ओके सपोज देर इज अ गाय, आप चलाते हैं, ओके सो अब इनके हाथ को देखो, इनके हाथ मुझसे ज़्यादा स्ट्रांग होगा, इनका हाथ स्ट्रांग है, इनकी बॉडी स्ट्रांग है, इनकी टांगे स्ट्रांग है. क्यों स्ट्रांग है? क्योंकि ये रिक्शा पुल करते हैं. तो अगर मैं बोलूँ कि यार इनकी बॉडी स्ट्रांग है, ये रिक्शा पुल करते, तो ये करते करते इनकी बॉडी स्ट्रांग हुई, तो मैं इंग्लिश में कैसे बोलूँगा? दैट्स हाउ, यही वो तरीका है, दैट्स हाउ ही बिकेम स्ट्रांग, दैट्स हाउ, इनकी ये कर करके तो दैट्स हाउ, समझ में आ रहा है? सो डिड यू अंडरस्टैंड गाइस? सो दैट्स हाउ इज क्वाइट क्लियर, आई होप इट इज क्वाइट क्लियर. सो सी यू इन अनदर एपिसोड. ओके एक्चुअली I touched that riksha puller, so I just have to go and wash my hands properly because you know I shouldn't have touched that. I think I have done a blunder. Anyways, so okay guys, thank you very much. See you in another episode. Thank you guys.